दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम रेस्पिरा सिरप के बारे में। जानेंगे इसका इस्तेमाल किस प्रकार की खांसी में किया जाता है, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट है, यूज करने का तरीका क्या होता है। तो संपूर्ण जानकारी रेस्पिरा सिरप के बारे में जानने के लिए आप वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों रेस्पिरा सिरप को जेनो फार्मास्यूटिकल लिमिटेड बनाती है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें एम्ब्रोक्सोल 15 mg, ग्वाइफेनेसिन 50 mg व साल्बुटामोल 1 mg की स्ट्रेंथ में होता है। इसमें एम्ब्रोक्सोल की बात करें तो यहाँ एक म्यूकोलेक्टिक एजेंट होता है जो कि बलगम को पतला कर देता है, जिससे कि वहाँ बाहर निकल जाता है। साथ ही ग्वाइफेनेसिन की बात करें तो यहाँ एक एक्सपेक्टोरेंट है जो कि बलगम यानी कि कफ की जो चिपचिपाहट है उसे कम करता है, जिससे कि जो श्वास नली होती है उससे वहाँ बाहर निकल जाता है, उसमें चिपकता नहीं है। इसके तीसरे ड्रग यानी साल्बुटामोल की बात करें तो यहाँ एक ब्रोंकोडायलेटर होता है जो वायुमार्ग की जो मांसपेशियाँ होती है उनको फैला देता है और उनको आराम देता है, यानी उन्हें रिलैक्स करने का यह काम करता है। मांसपेशियों को रिलैक्स हो जाने से सांस लेना और आसान हो जाता है। इस प्रकार ये तीनों दवाइयाँ मिलकर काम करती है और बलगम वाली खांसी में आराम देती है। जिस प्रकार की दोस्तों हमने जाना है कि रेस्पिरा सिरप का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए करते हैं। यह नाक, श्वास नली और फेफड़ों में जो बलगम जमा रहता है उसे पतला करके बाहर निकाल देते हैं, जिससे कि सांस लेने में आसानी होती है और इसके साथ ही नाक बहने में आराम मिलता है, यानी नाक बहना बंद हो जाता है। छींकने जो छींकें आती है वो कम हो जाती है। साथ ही नाक में खुजली चलती है या आँख में पानी निकलने की यदि समस्या हो तो उसमें भी इससे आराम मिलता है। इस प्रकार बलगम वाली खांसी, जिसको गीली खांसी भी बोला जाता है, उसमें बहुत ही लाभकारी सिरप हैं। अब इसके डोज की बात कर लेते हैं। रेस्पिरा सिरप की डोज की बात करें तो इसका डोज डॉक्टर के द्वारा पेशेंट की एज, वेट और कंडीशन के आधार पर डिसाइड किया जाता है। फिर भी जनरली ही इसका डोज एडल्ट के लिए 5 ml की सिरप आप दिन में 3 बार ले सकते हैं। इसे खाना खाने के बाद या खाने के पहले दोनों ही समय लिया जा सकता है। आप इस सिरप को दिन में 3 बार या डॉक्टर के बताए अनुसार ले सकते हैं। दोस्तों रेस्पिरा सिरप के यूज और डोज के बाद इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं। जनरली किसी पेशेंट में अगर इसके साइड इफ़ेक्ट हो तो इसके सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली की समस्या हो सकती है, इसकी वजह से उल्टी हो सकती है या फिर डायरिया या दस्त की समस्या हो सकती है। इसके साथ ही पेट खराब होना, एलर्जिक रिएक्शन इसकी वजह से हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं, मांसपेशियों में क्रैम्प भी हो सकते हैं। ये सामान्य से इसके साइड इफ़ेक्ट है जो किसी किसी पेशेंट में होते हैं। जनरली ये साइड इफ़ेक्ट यदि दवा का आप सेवन करते हैं तो ये ज़्यादा लंबे समय तक नहीं चलते हैं। पर इस प्रकार की यदि आपको समस्या हो तो आप इसे लेना बंद करें और डॉक्टर से मिलें। अब दोस्तों जान लेते हैं कि किन किन पेशेंट को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर की बात करें तो प्रेगनेंसी में इसे लेना असुरक्षित हो सकता है। साथ ही ब्रेस्ट फीडिंग मदर की बात करें तो आप इसको डॉक्टर की सलाह से ही लें और प्रेगनेंसी में भी इसे डॉक्टर की सलाह से ही लेना चाहिए। यदि उचित हो तो डॉक्टर इसे डोज डिसाइड करके दे सकते हैं। साथ ही लीवर और किडनी की कोई समस्या हो तो आप इसका इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से ही करें, क्योंकि इसकी वजह से कोई समस्या उत्पन्न हो सकती है। इस प्रकार दोस्तों ये थी जानकारी रेस्पिरा सिरप के बारे में। यह बहुत सस्ती और लाभदायक दवाई है जिसके इस्तेमाल करके आप बलगम वाली खांसी में आराम पा सकते हैं। यदि दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।